आज मैं छोटू बैकपेंट खजूली से और ये मेरे पास है बजाज पल्सर NS125। देखिए NS125 में आप ज़्यादातर देखते हुए कि डिस्क कैलिपर से जो है ना फ्रंट से ढूक ढूक झरझर का नॉइज आते रहता है। तो उस टाइम डिस्क कैलिपर के अंदर एक पत्ती लगा रहता है, पत्ती भी कई बार बैंड हो जाता है तो भी साउंड आता है। लेकिन इस बाइक का अंदर पत्ती हमने सही कर दी तो कुछ दिन सही चला, उसके बाद दोबारा से डिस्क कैलिपर का अंदर साउंड आने लगा। तो इसका रबर वबर एक एक स्पेयर हमने रिप्लेस कर दिए, फिर कुछ दिन चला फिर से साउंड आने लगा। और इस तरह से बार बार साउंड आने का रीज़न क्या है कि इस बाइक का जो फ्रंट से डिस्क प्लेट है ना वो बैंड हो गया है। और बैंड इस तरह से हुआ है, इसको हमने तो रिपेयरिंग कर दिए थे, फिर भी कभी भी अगर आप लोग के बाइक का डिस्क प्लेट बैंड हो जाए, मैं NS का बात नहीं कर रहा हूँ, चाहे कोई भी कंपनी का बाइक है, अगर डिस्क प्लेट बैंड हो जाए तो उस टाइम इसको रिपेयरिंग करवाते हैं तो वो 95% रिपेयर होगा। लेकिन जो 5% है ना वो रिपेयर नहीं हो पाएगा, यानी 0 एलिमेंट में डिस्क प्लेट सीधा कभी नहीं होगा, आप कितना भी कोशिश कर लीजिए। और 0 सीधा नहीं होने की वजह से जैसे व्हील मूव करता है तो डिस्क कैलिपर थोड़ा आगे पीछे अप डाउन होते रहता है। और यही अप डाउन होने की वजह से डिस्क कैलिपर आगे पीछे इस तरह से हो रहा था, जिसके वजह से इसका अंदर में जो पिन लगा है, पिन का जो एरिया है ये बूस्ट इसका कट चुका है। और कटने की वजह से डिस्क कैलिपर में काफ़ी फ्री प्ले बन रहा है। और यही फ्री प्ले होने की वजह से ब्रेकर पे या गड्ढे वाले सड़क पे डिस्क कैलिपर से ढप ढप झुर का काफ़ी ज़्यादा नॉइज आ रहा था और इस साउंड सुनने में काफ़ी डेरिकेट फील हो रहा था। तो अभी इस बाइक का डिस्क कैलिपर असेंबली रिप्लेस करेंगे और फ्रंट से डिस्क प्लेट असेंबली रिप्लेस करेंगे। दोनों का पार्ट नंबर क्या है, प्राइस क्या है, डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो में एंड तक में रहिए और चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बट इस बाइक का फ्रंट से बात करें तो मास्टर सिलेंडर अभी परफेक्ट सही है। इसका डिस्क पंप हमने ब्रांड न्यू ही डाले थे। डिस्क पंप का प्राइस क्या है, पार्ट नंबर क्या है, वीडियो के एंड में मैं आप लोगों को बता दूंगा। यहाँ पे देखिए डिस्क कैलिपर किस तरह से आगे पीछे हो रहा है और यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा फ्री पल है, जबकि दोनों रबर ब्रांड न्यू डाला है। इसका देखिए टेप वेप डाल के उसको जुगाड़ कर देते, फिर भी साउंड आ रहा है। तो अभी चलिए पहले हम डिस्क कैलिपर को खोल के निकालते हैं बाहर। चलते हैं यहाँ से बाहर और देखिए आ गया हमारा डिस्क कैलिपर। तो पत्ती का बात करें, देखिए इस डिस्क कैलिपर में किस तरह से आगे पीछे फ्री पल है। इसका ये बॉडी है ना, ये कट चुका है। ये बॉडी कटने की वजह से देखिए पिन भी इसका काफ़ी ज़्यादा घिस चुका है, पिन भी कट गया है। और इसका ये बॉडी के अंदर देखिए कितना ज़्यादा हॉल हो गया है। और ये हॉल होने की वजह है डिस्क प्लेट जो बैंड था ना, ये इस तरह से मूविंग टाइम आगे पीछे हो रहा था। तो जैसे ही घर्षण पैदा होगा तो बॉडी थोड़ा थोड़ा कटेगा। और ये मेटल का बॉडी है और जिसकी वजह से इसका रबर बार बार हम ब्रांड न्यू डाल रहे थे, फिर भी इसका हॉल जो है ज़्यादा हो गया। देखिए यहाँ पे इसका हॉल देखिए यहाँ से कट गया है। सेकंड, ये इसका पत्ती जो लगा है ना, ये दोनों पत्ती हम नया डाले थे। ये डिस्क पत्ती भी हमने ब्रांड न्यू ऐड किए थे, फिर भी इसका साउंड कुछ दिन बंद रहा, फिर से दोबारा से साउंड आने लगा। NS का स्पेशल ये पत्ती किट आपको सर्विस सेंटर में मिल जाएगा, 200-250 रुपये इसका प्राइस है। ये सभी असेंबली डालने के बाद भी इसका साउंड बंद नहीं हुआ। अभी इसके अंदर मैं ब्रांड न्यू डिस्क कैलिपर ऐड करूँगा, जो कि मेरे पास ये है NS125 का डिस्क कैलिपर असेंबल। अगर हम यहाँ पे प्राइस का बात कर ले तो 1563 रुपये इसका प्राइस है। ये इसका पार्ट नंबर आ गया और यहाँ पे लिखा है कैलिपर असेंबल। अब बात कर देखिए हमारा आ गया प्यारा सा डिस्क कैलिपर। NS125 का स्पेशल डिस्क कैलिपर है। अगर आपको देखिए नीचे पत्ती लगा है, अप साइड में पत्ती लगा हुआ है, डिस्क पैड ब्रांड न्यू लगा हुआ है। बट देखिए बजाज कंपनी इसके अंदर एंड्योरेंस का डिस्क पैड दिया। और डिस्क कैलिपर कौन सी कंपनी का है, डिस्क कैलिपर भी होगा एंड्योरेंस का ही, लेकिन एंड्योरेंस अपना यहाँ पे लोगो नहीं दिया हुआ है। बाकी डिस्क पैड तो एंड्योरेंस का ही लगा हुआ है। कि बजाज सीरीज के अंदर जो भी स्पेयर रहता है ना, या तो भैरो का रहता है या नहीं तो एंड्योरेंस का रहता है। जैसे यहाँ पे देखिए फ्रंट सस्पेंशन का लेग देखिए एंड्योरेंस का है, रियर शॉकर एंड्योरेंस का है। लेकिन यही स्पेयर हम एंड्योरेंस का आफ्टर मार्केट लेंगे तो उसका क्वालिटी डाउन रहेगा, जेन्युइन का क्वालिटी थोड़ा अच्छा रहता है। कंपनी सेम है लेकिन क्वालिटी का डिपेंड हो जाता है। मैं सर बात कर ले तो अब चलिए इसका डिस्क प्लेट भी रिप्लेस करना है। डिस्क प्लेट जो है रिप्लेस करने से पहले बोल्ट अगर जाम है तो इसके ऊपर हैमर से दबाव डालिए, कुछ इस तरह देखिए, कुछ इस तरह कसकर थोड़ा दबाव डालना है, क्योंकि इस प्लेट का जो बोल्ट है ना इसके अंदर थ्रेड लॉक कर दिया रहता है। दूसरा मेथड है इसको हीट करवाइएगा तो व्हील का कलर जो है डिस्कलर हो जाएगा। पहले कोशिश कीजिए बोल्ट आसानी से ओपन हो जाए तो सही है, नहीं ओपन हो रहा है उस टाइम तो जाना पड़ेगा गैस वेल्डिंग वाले भाई के पास और हीट करवाना पड़ेगा। इस तरह से आहिस्ते आहिस्ते सभी बोल्ट को आपको करना है ओपन। पहले तो आपको बोल्ट ढीला करना पड़ेगा, उसके बाद ही मशीन भी काम करेगा, नहीं तो भाई बोल्ट टूटेगा या नहीं तो मशीन ये 5mm की बोल्ट का ये थ्रेड खराब होगा। देखिए पुराना वाला डिस्क प्लेट खुल के आ गया बाहर और ये हमारा ब्रांड न्यू डिस्क प्लेट जो NS125 का है। अब इसको फिट कैसे करें तो यहाँ पे देखिए एक तरफ से वाइट है, एक तरफ से कलर जो है बिल्कुल ब्लैक है। जो वाइट वाला एरिया है उसको रखना है डाउन साइड में, यहाँ पे कुछ इस तरह से देखिए परफेक्ट आ गया। ब्लैक वाला इसको रखना है अप साइड में। अगर इसका प्राइस का बात कर लें
यहाँ पे देखिए प्राइस इसका घिस दिया है, प्राइस इसका कंपनी से ही घिस करके आया, क्योंकि इसका जो एमआरपी है ना पुराना कितना था वो तो पता नहीं है, बट ये जो 2019 का ही यहाँ पे लिखा हुआ था एमआरपी, और 2026 का एमआरपी आ गया है 1522 रुपया। और ये इसका पार्ट नंबर है, चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकती है। इसका पार्ट नंबर है, यहाँ पे भी पार्ट नंबर लिखा हुआ है, और इसी के अंदर था ये डिस्क प्लेट जो बजाज का जेन्युइन स्पेयर। बट यहाँ पे बात करें तो भाई 2019-2026 में एमआरपी ने कितना डिफरेंट हो सकती है आप सोच सकते हैं, लगभग 400-500 का डिफरेंट होगा, क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं एमआरपी घिसा हुआ है, कुछ पता नहीं रहा है। अब बात कर ले इसका, यहाँ पे तो देखिए अभी का जो करेंट रेट है, करेंट रेट जो अभी का है बजाज का ऑफिशियल वेबसाइट पे, पार्ट नंबर सेम है, एमआरपी 1345, डब्बी पे है 1522, और ये 6 पीस बोल्ट का है, प्राइस 108 रुपये। भाई अब समझ में नहीं आ रहा है सर्विस सेंटर स्कैम करता है या किस तरह से स्कैम होता है। एक तो चला ये स्पेयर का प्राइस इतना अप डाउन हो रहा है ना कि कुछ भी मेंटेन सही से नहीं हो रहा है। क्या आप लोग प्राइस के लेकर क्या कहना चाहते हैं, एक बार कमेंट कीजिए। यहाँ पे बात कर लें, ये जो हमारा टोटल 6 एल की बोल्ट है, चलिए एल की बोल्ट को पहले यहाँ पे हम सेटिंग कर लेते हैं। जुगाड़ क्या करना है, सभी बोल्ट में आपको थोड़ा थोड़ा यहाँ पे फेविक्विक डाल देना है। थ्रेड लॉक और फेविक्विक दोनों सेम ही काम करता है, कोई दिक्कत नहीं, बट ये पीवीसी फेविक्विक है, कोई इशू नहीं होगा। अब चलिए हम सभी बोल्ट को कर देते हैं यहाँ पे फुल एंड फाइनल टाइट। परफेक्ट हमारा टाइट हो गया। फेविक्विक डालते हैं तो तुरंत टाइट कीजिए, देरी कीजिएगा तो फिर सूखेगा। बस प्लेट हमारा परफेक्ट टाइट हो गया। एक बार ये NS125 का फ्रंट से डिस्क का काम मेरा फाइनल कंप्लीट होगा। व्हील को हमने ग्रीस करके सेटिंग कर लिया, और ये देखिए डिस्क कैलिपर हमारा परफेक्ट सेटिंग हो गया। और डिस्क कैलिपर खराब होने का रीज़न है भाई, इसका ये डिस्क प्लेट है ना जो बैंड था, जिसके वजह से डिस्क कैलिपर असेंबली ख़राब हो गया, डेड हो गया। इसको रिपेयरिंग करते करते हम थक गए, लेकिन इसका दोनों हॉल जो है ना जर्किन में ज़्यादा हॉल बड़ा हो गया था, जिसके वजह से ये पिन जो है इसके अंदर परफेक्ट नहीं आ रहा था, जिसके वजह से खट खट ढूब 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 का साउंड आ रहा था। देखिए इसके अंदर हमने ब्रांड न्यू ऑयल डाले, एयर वेयर बाहर निकाल दिया। देखिए डिस्क हमारा परफेक्ट टाइट हो गया। पीछे थोड़ा दबाओ तो बाइक को, देखिए यहाँ पे व्हील को मूव किया, डिस्क दबा रहे हमारा व्हील परफेक्ट लॉक है। अभी थोड़ा गिर का साउंड आ रहा है, क्योंकि डिस्क प्लेट जो है थोड़ा घिसेगा, उसके बाद साउंड रिमूव हो जाएगा। 1 किलोमीटर से लगाते साउंड रिमूव हो जाएगा। व्हील हमारा परफेक्ट मूव कर, देखिए डिस्क दबा रहा है, व्हील हमारा लॉक हो रहा है। और कभी भी आप डिस्क का काम करते हैं, ब्रेक एल से बाहर कीजिए, तुरंत इसके ऊपर पानी डाल दीजिए, नहीं तो कलर जो है डिस्कलर कर देगा। अब आप लोग फटाफट से कमेंट कीजिए कि आपके बाइक में कितना किलोमीटर पे डिस्क के अंदर साउंड आया है। डिस्क पैड का मैं बात नहीं कर रहा हूँ, ये जो हमारा डिस्क पैड है इसका मैं बात नहीं कर रहा हूँ। डिस्क कैलिपर में कितना किलोमीटर पे साउंड आया है, एक बार हमें कमेंट करके जरूर से बतलाइए। जो हमारा लगा है डिस्क पंप मेजर किट असेंबल, इसका प्राइस क्या है, पार्ट नंबर क्या है, इसके ऊपर हमने डिटेल वीडियो बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप जाकर वीडियो देख सकते हैं या हमारे प्ले स्टोर को विजिट कर सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, तो मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।